बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। तमाम दोस्तों ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ YouTube ਚੈਨਲ ਲਈਆ ਟਰੈਕਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ ਆਮਦੀਦ। ਦੋਸਤੋ ਟਰੈਕਟਰ ਹੈ ਫੀਐਟ 480 ਮਾਡਲ 1980 ਫॉर ਸੇਲ। ਇਹ ਜੈਨੂਇਨ ਟਰੈਕਟਰ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ ਸ਼ੋ ਪੇਟੀ ਸ਼ੋ ਇਸ ਦਾ ਜੈਨੂਇਨ ਹੈ। ਅਗਲੇ ਟਾਇਰਾਂ ਦੀ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ, पिछले टायरों की कंडीशन इस तरह की है, तो यदा भी आने बना लो। तो दोस्तों मैकेनिकली ट्रैक्टर फिट है, तकरीबन 15-16 आने है। टायर तकरीबन मालिक के बकौल जी 7-8 आने हैं। और बाकी जो शो है पेटी शो है जैनुअन है। पिछले टायर भी तुम देख सकते हो, वलैती रिम है जी। सैल्फ स्टार्ट ट्रैक्टर है और पंजाब का नंबर लगा होया। तो दोस्तों ट्रैक्टर की जी डिमांड मालिक कर रहा 3,85,000 रुपया इसकी डिमांड है। मौके तो कुछ प्यार मुहब्बत भी हो जाएगी। तो जिहड़े मेरे दोस्त ने ट्रैक्टर लेना होवे सालम इंटरचेंज सरगोधा, उत्थों ट्रैक्टर मिलेगा। सालम इंटरचेंज सरगोधा तो ट्रैक्टर तो नहीं मिलेगा। और राबता नंबर मैं डिस्क्रिप्शन के मालिक का दे रहा, कंटैक्ट करके तुसी इस ट्रैक्टर के बारे मजीद इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। तो दोस्त साड़ी इन्फॉर्मेशन अगर अच्छी लगे तो फिर इन्हू लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। इंशाअल्लाह फिर मिलांगे नवी इन्फॉर्मेशन के नाल। अपना ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़।